والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا وحبيب رب العالمين محمد وعلى آله وأصحابه ومن هدى بهديه إلى يوم الدين. عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا هجرة بعد الفتح ولكن جهاد ونية وإن استنفرتم فانفروا. سيدنا حضرت عبد الله بن عباس رضي الله تعالى عنه ارشاد فرماتے ہیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا لا هجرة بعد الفتح, فتح مکہ کے بعد ہجرت نہیں. اس کا مطلب کیا ہے؟ سب سے پہلے ہجر یحجر ہجرا, اس کے معنی عربی زبان کے اندر آتے ہیں الترک, چھوڑنا. کبھی اس کا استعمال ہجر الکلام کے لیے ہوتا ہے, کسی کے ساتھ بات چیت میں گفتگو نہ کرنا, اور کبھی اس کا استعمال یہ ہجر الاوطان کے لیے ہوتا ہے, اپنے وطن اور اپنے رہائش گاہ کو خیر آباد کہنا, اسے چھوڑ دینا. یہ ہے اس کے معنی لغوی. اس کے معنی اصطلاحی بیان کیے جاتے ہیں اصطلاح شرع میں, مسلمان کا اپنے دین کی حفاظت کے خاطر اپنے وطن اصلی سے کسی مأمون مقام پر منتقل ہو جانا, مسلمان کا اپنے دین کو بچانے کے خاطر اپنے وطن اصلی سے کسی مأمون مقام پر منتقل ہو جانا. بعض حضرات نے کہا دارالاسلام میں منتقل ہو جانا. ہجرت کا سلسلہ تاریخی اعتبار سے سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے سے معلوم ہوتا ہے کہ سب سے پہلے اپنے دین کو بچانے کے خاطر سیدنا حضرت ابراہیم علیہ السلام نے مقام بابل جو اس وقت عراق میں واقع ہے وہاں سے سرزمین فلسطین کی طرف ہجرت کی, مصر ہوتے ہوئے. یہ گویا کہ حضرات انبیاء میں سب سے پہلی ہجرت بیان کی جاتی ہے کہ آپ نے نمرود کے پیچھے محنت کی, جب نمرود نے اسلام قبول نہیں کیا اور آپ کو ہر طرح سے مغلوب کرنے کی کوشش کی, اور جب وہ پوری قوم بھی اسلام کے لیے تیار نہیں ہوئی تو آپ نے ہجرت کی سرزمین فلسطین کی طرف اپنی بیوی حضرت سارا اور اپنے بھتیجے حضرت لوط علیہ السلام کی رفاقت میں. یہ تین لوگوں پر مشتمل دنیا کا سب سے پہلا وہ گروہ ہے, وہ جماعت, مقدس جماعت ہے جس نے عراق سے فلسطین کی طرف ہجرت کی. اسی لیے حضرت لوط علیہ السلام کو فلسطین ہی کے قریب صدوم کے علاقے میں نبی بنا کر بھیجا گیا, اور بحر میت آج وہیں پر فلسطین اور اردن کی سرزمین پر واقع ہے, جس کے بارے میں کہا جاتا ہے کہ دنیا کے یہ واحد سمندر ہے جس کو ڈیڈ سی کہا جاتا ہے, البحر المیت کہا جاتا ہے, مردہ سمندر کہا جاتا ہے, اس لیے کہ اس کا پانی دنیا کے دیگر پانیوں کے مقابلے میں رنگ کے اعتبار سے سیاہی مائل ہے, اور مذاق اور اس کے ٹیسٹ کے اعتبار سے دنیا کے دیگر پانیوں کے مقابلے میں
कई गुना ज्यादा खारा है। और भी बहुत सारी ऐसी चीजें उसमें पाई जाती हैं जिसकी वजह से आदमी अगर तैरना न भी जानता हो और उसमें कूद पड़े तो वो उसमें डूबता नहीं, इसीलिए उसको बहर मैत कहा जाता है, जिसके नीचे हजरत लूत अलैहिस्सलाम को जिस इलाके में भेजा गया था और वो लोग जिस बदफैली में मुब्तला थे बाज ना आने की वजह से, वो 12 बस्तियां थी जो सब के सब हलाक हो गई, बाज ने कहा 6 बस्तियां थी, और आज भी वो पानी के अजाब में मुब्तला। अहादीस मुबारका में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि उनकी बस्तियों को हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने अपनी सबसे छोटी उंगलियों पर उठाया और उठाकर इतना ऊपर आसमान पर ले गए कि पहले आसमान के फरिश्तों ने उनके मुर्गों की बांग और उनके बच्चों और उनके औरतों के रोने की आवाजें सुनी और फिर वहां से उनको उलट कर जमीन पर फेंक दिया गया। उसी जगह पर जाहिर सी बात है जब जमीन में गहराई के साथ खोदा जाता है तो पानी निकल आता है, तो उनके अंदर जाने के बाद गहराई से चूंकि उठाया गया था तो वो उलट गए और फिर उसी के ऊपर ये डेड सी का हो गया है, कायम हो गया, गोया कि मुसलसल आज भी वो लोग इस आजाब के अंदर में क्या है, मुब्तला है। बहरहाल उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बियासत हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तकरीबन 13 साल तक अहले मक्का को दावत दी, न सलामी के कुरैश इस्लाम में दाखिल हुए और न मक्के मुकर्रमा की अक्सरियत इस्लाम में दाखिल हुई, तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फैसला किया कि मदीने मुनव्वरा को इस्लाम का सबसे पहला मरकज बनाया जाए, लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हुक्म हुआ कि आप हिजरत करें। अलबत्ता मक्के मुकर्रमा के मजलूम मुसलमानों पर उससे पहले भी हालात बहुत संगीन हुए थे, तो मदीने मुनव्वरा की हिजरत से चंद साल पहले हबशा की तरफ 2 हिजरतें हुई, हिजरत उला और हिजरत सानिया। पहली हिजरत में मादूद चंद लोग थे और दूसरी हिजरत के मौके पर 70 से ज़ायद लोग थे। इस तरह से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बयासत के बाद पहली हिजरत हबशा की तरफ हुई, दूसरी हिजरत हबशा की तरफ हुई और तीसरी हिजरत मक्के मुकर्रमा से मदीने मुनव्वरा की तरफ हुई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमा रहे हैं ला हिजरत बाद अल-फतह, फतह मक्का के बाद हिजरत नहीं। अब यहां पर एक सवाल यह पैदा होता है कि फतह मक्का के बाद क्यों हिजरत नहीं, जबकि आज भी कहा जाता है और दीगर बहुत सारे अहादीस मुबारका में है कि मुसलमान पर ऐसे जमाने में जिस जमाने में जिस इलाके में वो रहता हो उस इलाके में उसके लिए अपने दीन पर सही तौर पर अमल करना दुश्वार हो जाए तो उस पर फर्ज हो जाता है कि वो उस इलाके को छोड़कर किसी मामून जगह पर हिजरत कर जाए। अब जब ये बात कही जाती है तो इसका मतलब ये है कि मा ज़ालत अल-हिजरत बाकियतुन, के हिजरत का हुक्म अभी भी क्या है, बाकी है। और इस हदीस में कहा जा रहा है ला हिजरत बाद अल-फतह, के फतह मक्का के बाद हिजरत का कोई तसव्वुर नहीं। तो फरमाते हैं इमाम किरमानी फरमाते हैं और हाफिज इब्न हजर अस्कलानी वगैरह फरमाते हैं अइला हिजरत मिन मक्का इलल मदीना, यानी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत बाकी अब नहीं रही। क्यों? इसलिए कि जिस वक्त हजरत सहाबा ने हिजरत की उस वक्त मक्के मुकर्रमा ये दारुल कुफ्र और दारुल हर्ब था और मदीने मुनव्वरा ये दारुल इस्लाम और दारुल अमन था, इसलिए हिजरत की। अब चूंकि मक्के मुकर्रमा कयामत तक इस्लाम का मरकज बाकी रहेगा, लिहाजा इस बिना पर जब वहां पर कुफ्र नहीं आएगा तो वहां से हिजरत करने का कोई सवाल पैदा होता नहीं। तो किसी और जगह से हिजरत करकर आदमी मक्का और मदीना तो जाएगा, मगर मक्के मुकर्रमा से अपने दीन को बचाने के लिए हिजरत करकर किसी और जगह पर जाने की कोई जरूरत अब पेश आएगी नहीं। तो गोया कयामत तक इस्लाम के मरकज होने की तरफ इशारा करने के लिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह बात इशारा फरमाई ला हिजरत बाद अल-फतह, कि मक्का अब कभी भी कयामत तक के दारुल कुफ्र ये बन सकता नहीं है, उसके कोई इम्कान अब बाकी रहे नहीं। इससे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गोया के जज़ीरतुल अरब में अगर कुछ लोग उस वक्त ऐसा सोच रहे थे
कि हो सकता है मुसलमानों को अभी गलबा हुआ, एक बार फिर हम लोग गालिब आ जाए और मक्का फिर एक बार हमारे हाथों में आ जाए। जो ऐसा सोच सकते थे उनके जहन और दिमाग से ये बात निकाल देनी चाहिए। ये साबित करने के लिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि कुफ्र अब मक्का से निकल चुका है, अब कयामत तक औद कर मक्के मुकर्रमा में कभी दाखिल हो सकता नहीं है। इस वजह से भी हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हो सकता है ये इशारा फरमाया हो। बहरहाल यहाँ पर हिजरत से हिजरत मखसूसा मुराद है, यानी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत, कि वो हिजरत एक बार हो चुकी सो हो चुकी, अब उसके बाद ऐसी सूरत हाल ही पैदा नहीं होगी जो दोबारा इस तरह का मौका आए। इसलिए हुजूर ने फरमाया ला हिजरत बाद अल फतह, फतह मक्का के बाद हिजरत नहीं। अलिफ लाम, अलिफ लाम अहद खारजी है कि फतह मक्का मुराद है, क्योंकि फतह यफ्तहु फतहन के माने तो खोलने के आते हैं और फतह यफ्तहु के मजाजी माने आते हैं कि मुसलमान का किसी दूसरे लश्कर पर गालिब आना, यहाँ पर उसी माने में है। तो फतह मक्का के मौके पर चूंकि मुसलमानों को गलबा हासिल हुआ और फतह मक्का ये मुसलमानों की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा में सबसे आखिरी फतह थी, ऐसी फतह थी कि उस फतह के बाद जज़ीरतुल अरब में मजीद किसी बड़ी जंग की नौबत और ज़रूरत आने वाली नहीं थी। इस वजह से क्यों, इसलिए कि मक्के मुकर्रमा ये जज़ीरतुल अरब के कुफार और मुशरिकीन का मरकज था। मक्का का फतह होना गोया के पूरे जज़ीरतुल अरब का फतह होना था, इसलिए तारीख इस्लाम में फतह मक्का को बड़ी अहमियत दी जाती है। और कुरान करीम ने मुस्तकिल सूरत नाज़िल की है सूरह फतह, जिसमें अल्लाह ने कहा इन्ना फतहना लका फतहन मुबीना लियगफिर लका अल्लाहु मा तक़द्दम। तो उस सूरह मुबारका में इसी को बयान किया गया है, उसकी तफसीलात को जिक्र किया गया है। तो यहाँ पर वही मुराद है, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमाते हैं फतह मक्का के बाद हिजरत का तसव्वुर नहीं, यानी मक्का से मदीना की तरफ हिजरत का तसव्वुर नहीं। वलकिन जिहादुन वनियतुन, अलबत्ता जिहाद और नीयत बाकी। अब सवाल पैदा होता है कि क्या मतलब इसका जिहाद और नीयत का, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यही तर्जमतुल बाब है, यानी हदीस के इसी टुकड़े को मुनासबत है बाब से कि फ़ज़ाइल जिहाद को बयान किया जा रहा है और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रिवायत का बयान कर रहे हैं कि हिजरत तो नहीं अलबत्ता जिहाद ये क़यामत तक जारी वसारी रहेगा। गोया के जिहाद की इस्तेमार और जिहाद की फजीलत की तरफ इशारा किया जा रहा है कि अगर कोई आदमी ऐसा है जो मक्के मुकर्रमा में रहता है और वो ये चाहता है या दारुल इस्लाम में रहता है कि उसे अजर अजीम हासिल हो, तो उसके लिए जिहाद में शिरकत करना ये इस अजर को हासिल करने के लिए काफी है। इसलिए कि उस जमाने में हिजरत ये हर मुसलमान पर फर्ज थी, मक्के मुकर्रमा में मौजूद हर मुसलमान के लिए जरूरी था कि वो मक्का को छोड़कर मदीना चला जाए। अगर वो इस हुक्म को बजा नहीं लाता है तो इस सूरत में एक फर्ज ऐन को छोड़ने वाला लाजिम आ रहा था। इसलिए हुजूर ने फरमाया कि हिजरत का फर्ज ऐन होना मक्का से ये तो खत्म हो गया, मगर जिहाद की फर्जियत की खत्म हुई नहीं है। क्यों, इसलिए कि अगर जब मक्का में कुफ्र नहीं आएगा मगर मक्का चूंकि मरकज इस्लाम है, लिहाजा दुनिया के दीगर खित्तों में जहां भी कहीं पर मुसलमानों को मदद करने की जरूरत हो तो वहां से और दुनिया के किसी भी मुल्क से मुसलमान जिहाद के लिए क्या कर सकते हैं, शिरकत कर सकते हैं सवाब अजीम को हासिल करने के लिए। इसलिए हुजूर ने फरमाया वलाकिन जिहादुन वनियतुन, अलबत्ता जिहाद और नीयत बाकी। सवाल पैदा होता है जिहाद तो समझ में आया लेकिन नीयत का क्या मतलब होता है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इशारा फरमा रहे हैं कि कभी तो ये होगा कि इंसान को अमली तौर पर जिहाद में शरीक होना होगा और कभी ये सूरत हाल हो सकती है कि वो जिहाद करना चाहता है मगर उसके पास जिंदगी में मौके ऐसे नहीं है कि वो फिजिकली तौर पर जिस्मानी तौर पर जिहाद में शरीक हो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि जरूरी है कि कम अज कम वो अपने दिल में नियत करे कि अगर कभी ऐसा मौका मिला और सही माने में उसूल और
सही माने में शरी एतबार से जिहाद की जरूरत पेश आई तो मैं जरूर भी जरूर उसमें शिरकत करूंगा, कम अज कम इतनी नीयत का करना भी जरूरी है। इसीलिए एक और रिवायत में अकाए नामदार सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इशारा फरमाया कि अगर कोई आदमी मर जाता है और उसके दिल में कभी जिहाद का ख्याल नहीं आया, मा तमीतन जाहिलिया, तो गोया कि उसने जमाने जाहिलियत की मौत मरा। तो इसलिए कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये नहीं चाहते थे कि हमेशा जिहाद जारी रहे, मगर चूंकि अशरार हर जमाने में दुनिया में पाए जाते रहेंगे, लिहाजा उन अशरार की सरकूबी के लिए जिहाद ये माला बुद्दमीनु है, तो इसलिए जिहाद जारी रहेगा। वरना खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरात सहाबा से कहते थे कि तुम अल्लाह से जिहाद मत मांगो, सल्लल्लाहु अलाफिया, अल्लाह से क्या मांगो, आफियत मांगो। हाँ, अगर कभी ऐसा मौका आ गया तो फिर साबित कदम रहकर जिहाद करना ये एक अलग मसला है, मगर अल्लाह से दुआ करना अल्लाह ऐसी सूरत हाल पैदा कर दे कि जिहाद यहाँ पर शुरू हो जावे और मैं जिहाद में शरीक हो जाऊं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि अल्लाह से इस तरह की दुआ नहीं करनी चाहिए। क्यों? इसलिए कि इस्लाम अमन और सलामती के लिए आया, इस्लाम दुनिया में कत्ल और गारतगिरी के लिए नहीं आया। इस्लाम ने अगर कभी इस तरह का मामला किया है तो वो इज़्तिरारी सूरत में शर को खत्म करने के लिए और शौकत इस्लाम को खत्म करने के लिए इस्लाम ने कताल का हुक्म दिया है, और जैसा कि आपको तफसीलात बयान की गई वो भी इतनी आसानी के साथ नहीं, बल्कि उनको इस्लाम पेश किया जावे, उनको जिज़्ये की दावत दी जावे, जब वो न माने तो अखीर में जब वो सामने वाला खुद तैयार है कि ठीक है मैं तैयार हूँ, तब फिर उसके साथ कताल किया जाता है, उसके बगैर इस्लाम के अंदर में कताल की इजाजत होती नहीं है। वलकिन जिहाद वलियतुन, अलबत्त जिहाद और नियत, वो इन इस्तुनफिर तुम फनफिरू, लिहाजा जब तुम्हें नफीर आम के जरिए से तुमसे मुतालबा किया जावे, फनफिरू, तो तुम निकल खड़े हो जाओ। इस्तनफरा का मतलब क्या है? असल में नफरा के माने तो आते हैं भागने, मगर इस्तिलाह है मुहद्दिसीन में और आम तौर पर हदीस की किताबों में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इस लफ्ज का जो इस्तेमाल है वो है तलबुल इमामी बिल खुरूजी इलल जिहाद। इमाम का, इमाम से मुराद यहां पर मुसलमानों के बादशाह का, खलीफा का, मुसलमानों से जिहाद के लिए निकलने का मुतालबा करना, इसको इस्तिगफार कहा जाता है। मुसलमानों के शर्ई तौर पर मुंतखब खलीफा या इमाम, यानी इमाम से मुराद यहां मस्जिद का इमाम नहीं, इमाम से मुराद यहां पर लीडर है, इमाम से मुराद खलीफा है, इमाम से मुराद अमीर है, मुसलमानों का सियासी तौर पर जो लीडर होता है, तो उसका मुसलमानों से ये मुतालबा करना कि भाई हम मुसलमानों के जो नौजवान हैं उन सब के लिए निकलना जरूरी है। जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तबूक के मौके पर ऐलान किया कि जितने भी नौजवान हैं उन सब का शरीक होना क्या है, जरूरी है, और फिर जो लोग पीछे रह गए पूरी आयत करीमा क्या हुई ना, तो वो इसके अल्फाज़ था कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये मुतालबा किया कि कोई भी यहां पर मदीना में बाकी रहेगा नहीं, सब के सब को इसमें क्या होना है, शरीक होना है। तो इसी तरीके से अगर कभी जरूरत पेश आई और मुसलमान हाकिम और मुसलमान अमीर, मुसलमान खलीफा और मुसलमानों का लीडर ये कहे कि हमें दुश्मन का मुकाबला करने के लिए तमाम के तमाम जो लोग भी जिहाद कर सकते हैं, माजूरीन, बच्चे और औरतों के अलावा, उन तमाम के तमाम को निकलना है, तो उसके ऊपर इस्तिगफार का इतलाक होता है। तो फरमाया वो इज़्ज़तुनफिर तुम, और जब तुमसे नफर का मुतालबा किया जावे, यानी जिहाद के लिए निकलने का मुतालबा किया जाए, फनफिरू, तो तुम जिहाद के लिए निकल खड़े हो जाओ। ऐसा नहीं कि फिर उस मौके पर तुम मुनाफिकों की तरह बहानेबाजी करना क्या कर दो, शुरू कर दो, और फिर उसके बाद तुम सुस्ती और काहिली के ऊपर उतर आओ, काफन फिरो, तो इस मौके पर तुम क्या हो जाना, निकल जाना। बहरहाल इस रिवायत में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिहाद को बयान किया कि जिहाद ये फजीलत का हामिल है, और कयामत तक कम या तो जिहाद में शरीक होकर या कम अज कम उसकी नीयत कर कर भी आदमी सवाबे अजीम को हासिल कर सकता है।
وبه قال حدثنا مسدد قال حدثنا خالد قال حدثنا حبيب بن ابي عمره عن عائشه بنت طلحه عن عائشه رضي الله عنها وعنهم اجمعين انها قالت يا رسول الله نرى الجهاد افضل العمل افلا نجاهد قال لا كن افضل لكن افضل الجهاد حج مبرور لكنا لكن نہیں لكنا افضل الجهاد حج مبرور امام بخاری اپنے شیخ مسدد بن مسرحل سے بیان کرتے ہیں یہ مسدد بن مسرحل یہ بہت بڑے محدث گزرے ہیں یحیی بن معین فرماتے ہیں کہ ان کے نسب کو جب میں نے پڑھا تو مجھے ایسا لگا جیسے یہ کوئی منتر ہے ان کا نسب عجیب و غریب ہے مسدد ابن مسرحد بن مسربل بن غرنطر اس طریقے سے 8-10 تک سب اسی طریقے کے الفاظ چلتے ہیں تو یحیی بن معین کہتے تھے ایسا لگتا ہے جیسے کسی قسم کا کوئی کیا ہے منتر ہے بہرحال لیکن اپنے زمانے کے بہت بڑے محدث تھے امام بخاری نے ان سے حدیث حاصل کی جیسے کہ آپ جانتے ہیں کہ من اخرج منه البخاری و مسلم فقد جاز القنطرة جس نے بخاری اور مسلم نے جس کی حدیث کی تخریج کر لی گویا کہ وہ جرح کے تمام کے تمام چیزوں سے کیا ہو گیا پار ہو گیا اب اس کے لیے مزید کسی چیز کی ضرورت نہیں ہے قال حدثنا خالد وہ بیان کرتے ہیں مجھے بیان کیا خالد نے خالد ابن عبد اللہ الطحان مراد ہے یہاں پر خالد سے خالد بن عبد اللہ الطحان قال حدثنا حبيب بن ابي عمره وبيان کرتے ہیں ہمیں بیان کیا حبيب ابن ابو عمره حبيب ابن ابو عمره الاسدي القصاب الاسدي القصاب عن عائشه بنت طلحه وبيان کرتے ہیں عائشه بنت طلحه سے یہ تابعیہ ہے جو حضرت عائشہ سے روایت کرتی ہے اسی لیے ان کے نام کے ساتھ بنت طلحہ کا اضافہ کیا تاکہ کسی قسم کا کوئی التباس باقی نہ رہے عن عائشہ تک اور وہ روایت کرتے ہیں ام المؤمنین معائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ سے ام المؤمنین معائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ بہرحال یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سب سے چہیتی بیٹی ہے بیوی ہے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی بڑی فضیلتیں بیان کی ہے یہ ان کو کہا جاتا ہے صدیقہ بنت صدیق کہ ان کے والد یہ صدیق تھے اور انہیں خود صدیقہ کا لقب دیا گیا حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں صرف یہی ایک عورت ایسی تھی جو اس سے پہلے اس کا کہیں نکاح نہیں ہوا تھا اور نہ مطلقہ تھی نہ متوفا عنہ زوجہا ورنہ اس کے علاوہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں جتنی بھی دوسری 10 عورتیں آئیں وہ تمام کے تمام عورتیں وہ تھیں جو یا تو مطلقہ تھیں یا متوفا عنہ زوجہا تھیں حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نکاح میں 9 سال کی عمر میں آپ جانتے ہیں کہ اس وقت کا سب سے ہاٹ ٹاپک ہے ہمارے ملک ہندوستان کا کہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کے ساتھ نکاح کے سلسلے میں مستشرقین کے زمانے سے پچھلے کئی سالوں سے اس طرح کا ایک الزام لگایا جاتا ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر اتنی کم عمر عورت کے ساتھ نکاح کیوں کیا تو 2 قسم کے سوالات آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر کیے جاتے ہیں ایک تو یہ کہ آپ نے اتنے سارے نکاح کیوں کیے اور دوسرا ہی کہا جاتا ہے کہ حضرت عائشہ کے ساتھ اتنی کم عمر میں آپ نے نکاح کیوں کیا تو حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ کے ساتھ جو آپ کا نکاح ہوا تو اس کے 2 قسم کے جواب دیتے ہیں ایک جواب تو ہمارے لوگ وہ دیتے ہیں جس میں روایتوں میں الٹ پھیر کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ جو 9 سال والی روایت ہے یہ صحیح نہیں ہے جبکہ بخاری اور مسلم اور صحاح احادیث کے اندر میں اس کا ذکر ہے لہذا اس کے انکار کی کوئی گنجائش نہیں تو جو لوگ یہ کہ اس کا انکار کرتے ہیں وہ ضلالت اور گمراہی پر دوسرا کہ اب سوال پیدا ہوتا ہے کہ پھر اگر ایسا ہی ہے تو اتنی کم عمر میں نکاح کیوں تو اصل میں مکہ مکرمہ اور جزیرۃ العرب میں چونکہ ان لوگوں کی خوراک بڑی اچھی ہوتی تھی
जिसकी वजह से इनके यहाँ पर लड़कियाँ बहुत कम उम्र में बुलूगत की उम्र को पहुँच जाती थी। इस वजह से ऐसा नहीं था कि सिर्फ आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह हुआ, इतनी उम्र में और बच्चियों का निकाह उस मुआशरे के अंदर आम था। इसलिए कि अगर उस मुआशरे में ये निकाह इस तरह से आम न होता तो सबसे पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उसी ज़माने में एतराज़ किया जाता, या तो अहले मक्का एतराज़ करते या अहले किताब एतराज़ करते दुश्मनों की तरफ से, मगर तारीख में कहीं पर भी किसी का कोई एतराज मकबूल नहीं। इसका मतलब क्या है कि उस मुआशरे में इस तरह से निकाह ये आम था और उस मुआशरे में इसको मायूब नहीं समझा जाता था, और उस मुआशरे के अंदर में औरत इतनी उम्र को पहुँच कर बुलूगत तक पहुँच जाती थी। लिहाजा ये कहना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये जो निकाह किया ये गलत किया, ये सरासर गलत और बेबुनियाद। दूसरी बात कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ जो ये निकाह किया, एक अरब ने बड़े अच्छे अंदाज में उसको साबित किया है कि उर्फ के एतबार से भी आपका निकाह सही था, अक्ल के एतबार भी आपका निकाह क्यों सही, इसलिए कि बुलूगत के बाद बच्ची के निकाह के अंदर में किसी तरह की कोई रुकावट बाकी रहती नहीं, लिहाजा अक्ली एतबार से भी इस निकाह में कोई किसी किस्म की कोई दुश्वारी नहीं। शरी एतबार से भी इसलिए जायज था कि खुद अल्लाह रब्बुल इज्जत के इशारे पर इस निकाह का क्या हो रहा था, इनकार किया जा रहा था, और उस जमाने के कानून और उसूल के खिलाफ भी नहीं था। इसलिए कि अगर कानून और उसूल के खिलाफ होता तो उस जमाने में लोग इस मसले को उठाते, मगर किसी ने उसको उठाया नहीं। तो इसका मतलब यह है कि अकली, शरई, उर्फी और कानूनी हर एतबार से नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इस निकाह में किसी किस्म की कोई रुकावट है नहीं। अब इसमें हिकमत क्या, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के साथ इतनी कम उम्र में निकाह की हिकमत ये कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के दो हिस्से थे, एक थे आपकी घरेलू जिंदगी और दूसरी थी आपकी घर के बाहर की जिंदगी। आपकी घर के बाहर की जिंदगी खुली किताब थी, हर एक के सामने थी, कोई चीज छुपी हुई नहीं थी, जिसके लिए 1 लाख से ज्यादा सहाबा क्या थे मौजूद थे, जो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी के कदम कदम पर और हर जगह पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर चीज को देख रहे थे, उसे नोट कर रहे थे, उसे अपने हाफजे में महफूज कर रहे थे। मगर आपकी जो घरेलू जिंदगी है, इस घरेलू जिंदगी की तफसीलात का ये उम्मत के सामने आना भी जरूरी था, और उसको उम्मत के सामने लाने के लिए अगर से दूसरी औरतें भी थी आपके पास आपके निकाह में, मगर हजरत खदीजा इसलिए मौजूद थी कि ये कम उम्र होने की वजह से एक तो इल्म के हुसूल का बड़ा जज्बा था, दूसरा ये बड़ी जहीन और फतीम थी, तो इसकी वजह से गोया के उन्होंने उम्मत को अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुआशरती जिंदगी की तमाम के तमाम तफसीलात मुहैया की। अगर आयशा ना होती तो असबाब ज़ाहिरिया के दर्जे में जितनी तफसीलात हजरत आयशा ने बयान की है, एक मुसलमान शोहर के लिए किस तरह से अपनी बीवी के साथ जिंदगी गुजारना, वो तफसीलात शायद सामने आ सकती थी नहीं। इसलिए हजरत आयशा नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में कम उम्र में आई, इसीलिए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिवायत में इशारा फरमाया, खुदू निस्फ इल्मकुम मिन हुमैरा। अगर इस रिवायत के सिलसिले में कलाम किया जाता है कि अपना निस्फ इल्म तुम हुमैरा से हासिल करो, हुमैरा से मुराद कौन है, उम्मुल मोमिनीन आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा। तो हजरत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, बहुत सारी और भी हिकमतें हैं कि उन तमाम हिकमतों के पेश नजर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के निकाह में थी। माज़अल्लाह, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अपनी शहवत को पूरा करने के लिए कम उम्र बीवी को अपने निकाह में नहीं लिया, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वमा यन्तिकु अनिल हवा इन हुवा इल्ला वहयू यूहा, कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो भी काम किया ये वही की रोशनी में किया, अपनी मर्जी से कोई काम अंजाम नहीं दिया, इनके साथ निकाह भी आपका वही के इशारे पर ही हुआ।
लिहाजा ये कहना कि इस निकाह में फर्क, इस निकाह में कहीं पर किसी एतबार से कोई भी पेचीदगी नहीं है, कोई खराबी नहीं है, बल्कि इस निकाह ने उम्मत को खैर कसीर से मालामाल किया। इस निकाह की वजह से उम्मत ये बहुत सारे माशरती मसाइल को हल करने में क्या हुई, कामयाब हुई। लिहाजा इस निकाह पर हमें किसी किस्म का कोई एतराज अपने दिलो दिमाग के अंदर में बाकी रखना चाहिए नहीं। बहुत अच्छे अच्छे लोगों ने इस मैदान के अंदर में ठोकरें खाई है और अजीब अजीब किस्म की तावीलात की है, मगर ये माजरत खाहाना उसलूब इख्तियार करने की जरूरत है नहीं कि दुनिया के अंदर। अब जैसे मैंने कहा कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 11 निकाह किए, तो उस निकाह के पीछे हिकमत क्या थी कि वो कबाइली इलाका था और कबाइली एतबार से लोगों के अंदर में एक जोश और वलवला होता था। अगर किसी कबीले की औरत से निकाह कर लिया जाए तो उस कबीले के लोग फिर अब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और दीन इस्लाम के बारे में नर्म गोशा हो जाया करते थे, तो इसलिए आपने मुख्तलिफ कबीले की औरतों के साथ निकाह किए। जितनी भी औरतें हैं उनका मुख्तलिफ कबाइल से ताल्लुक था और हुआ भी ऐसा ही कि वो लोग नर्म गोशा हो गए और इनकी वजह से इस्लाम में। इसका मतलब क्या है, इन निकाह का मकसद भी तबलीग और दावत है। इन निकाह का मकसद भी क्या है, तबलीग और दावत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, बल्कि दूसरे पहलू से ये कह सकते हैं कि इस निकाह के जरिए से ज्यादा जो किताल हो सकता है उस किताल को रोकना। क्योंकि जब आपने निकाह किया तो उन्होंने कहा कि भाई ये हमारे दामाद हुए, हम इनके साथ कैसे जंग करेंगे, तो बहुत सारे लोग, तो इसके जरिए से भी कैताल को रोकना है। इसके जरिए से भी किसको रोकना है, कैताल को रोकना। तो इसको कहते हैं वमा अरसलनाक इल्ला रहमतन लिलआलमीन। अब किसी के दिमाग के अंदर में अगर गोबर और गंदगी भरी हुई हो तो उसका कोई इलाज होता नहीं, लेकिन कम अज कम हमें मुसलमान होने के नाते अपने जहन और दिमाग को इस सिलसिले में बिल्कुल पाक और साफ रखना चाहिए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का हर पहलू ये इंतहाई रोशन, इंतहाई मुबारक और इंतहाई उम्मत के लिए मुफीद और रहमत रहा है। इसमें कहीं पर भी आपके अपने जाती मफाद और जाती मनफा का कहीं पर दूर दूर तक कोई दखल होता नहीं है। ये जहन एक मुसलमान का होना क्या है, जरूरी है।